अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सीख एजुकेशन विद सागर और मैं हूं समीर सागर। जैसे कि बहुत सारे कैंडिडेट्स जो है वो मैथ्स की मेरिट लिस्ट या जो है कॉल लेटर आने का इंतज़ार कर रहे हैं। मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अभी तक क्यों जो है मैथ्स की कॉल लेटर कैंडिडेट्स को नहीं आए। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मैथ्स कोई भी मेरिट लिस्ट लगाने वाला नहीं है, क्योंकि जो कैंडिडेट्स हैं वो तकरीबन 2 लाख के करीब हैं। तो इसीलिए जो है जो कैंडिडेट्स ऑन द बेसिस ऑफ मेरिट जो है वैकेंसीज़ के हिसाब से टॉप मार्क्स जिसने लिए कैंडिडेट्स ने उनको वो कॉल लेटर भेजेंगे। और मेरे ख्याल से जैसे कि पिछले साल हुआ था कि एक वैकेंसी में 5 कैंडिडेट्स को बुलाएंगे। तो जो टॉप कैंडिडेट्स होंगे मैं भी जिनकी 30 से ऊपर जो है मार्क्स हो उन कैंडिडेट्स को मैं इस वाला लेटर भेजेंगे कि आप आएँ और जो है अपना इंटरव्यू दें। तो वैसे तो मैथ्स की जो इंटरव्यू की डेट थी वो थी 20 तारीख को, यानी कि 20 अक्टूबर, लेकिन उन्होंने सडनली जो है वो जो इंटरव्यू डेट है वो उन्होंने चेंज कर दी है। क्यों चेंज की है? वो इसीलिए की है कि चूँकि बच्चे जो थे वो बहुत ज़्यादा थे टेस्ट देने वाले, इसीलिए उन्होंने मेरिट लिस्ट बनाने में देर की है। और इसीलिए जो है उनको जो लिस्ट थी, जो कॉल लेटर था, वो भेजने में देर हो सकती है, क्योंकि वो सारी जो है परसेंटेज वगैरह काउंट करेंगे और बहुत सारे बच्चे होने के वजह से जो है उन्होंने लेट कर दी है। तो अब चलते हैं मैथ्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर। ये है जी मैथ्स की ऑफिशियल वेबसाइट maths.gov.pk। इसमें हम देखते हैं कि मैथ्स वालों ने क्या लिखा है। पहले तो मैथ्स वालों ने जो है 20 अक्टूबर 2020 को इंटरव्यू जो है वो लेने को बताया था, लेकिन जो है अब उन्होंने जो है सडनली डेट जो है वो चेंज कर दी है। उन्होंने लिखा है कि 3 टेस्ट BPS 6 to 4 and installment are our interviews BPS 1 to 14 will concern from 26 October 2020। कीप ऑन चेकिंग द वेबसाइट फॉर फर्दर अपडेट्स। यानी कि ये बोल रहे हैं कि अभी तक जो है हमने ये डिसाइड नहीं किया कि कब तक जो है हम ले सकते हैं इंटरव्यू, लेकिन जो है वो डेट जो है वो हमने 26 अक्टूबर रखी है। मतलब कि ये भी हो सकता है कि या तो 26 अक्टूबर हो या तो उससे पहले जो है वो कैंडिडेट्स को वो मैथ्स वाले कॉल करें, या तो डेट जो है ये एक्सटेंड कर सकते हैं। तो जो भी कैंडिडेट्स जो है वेट कर रहे हैं कि कब तक जो है इंटरव्यू लेटर आएगा, तो वो मैथ्स की वेबसाइट को विजिट करते रहें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।